से बाहर ना निकले प्लीज। तमाम लोगों को आगाह किया जाता है कि अपने अपने घरों के अंदर रहें और दुकानें भी बंद करें और अपने अपने घरों से बाहर ना निकले। और अपने अपने घरों से बाहर ना निकले प्लीज। तमाम लोगों को आगाह किया जाता है कि अपने अपने घरों के अंदर रहें और दुकानें भी बंद करें और अपने अपने घरों से बाहर ना निकले।